हे गाइस, वेलकम वेलकम बैक माय चैनल। कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रहे थे मैम नीट पिकिंग का वीडियो बनाइए। तो आज का वीडियो विंटर लॉन्ग हेयर नीट पिकिंग है। तो आप लोग को कैसा लगेगा ज़रूर कमेंट में बताइएगा और फुल वॉच कीजिएगा, फुल सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। टाइम का नीट पिकिंग वीडियो है। देखिए आग जल रहा है, बहुत ठंड लग रही है। तो इवनिंग टाइम का व्लॉग है। आप लोग को कैसा लगेगा ज़रूर बताइएगा दोस्तों। बनाया गया है कि विलेज में कैसे औरत लोग ठंड के दिन में नीट पिकिंग करती हैं, उसके ऊपर ये वीडियो है। आप लोगों को कैसा लगेगा ज़रूर बताइएगा। आप लोग का बहुत रिक्वेस्ट आ रहा था तो अभी ये रिक्वेस्ट वीडियो है, इसलिए आप लोग इसको फुल वॉच कीजिएगा और पूरा मन के पार करा दीजिएगा दोस्तों। थैंक यू फॉर वॉचिंग। नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं। बाय बाय।